नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड वेलकम टू माय फर्स्ट एवर वीडियो इन माय चैनल। ओके, आई एम रियली एक्साइटेड। यू नो, इट्स बीन वन ईयर दैट आई हैव क्रिएटेड माय ओन चैनल एंड आई वाज ऑलवेज थिंकिंग टू पोस्ट सम वीडियोस, शो सम क्रिएटिविटी, मेक एवरी वन ऑफ यू अ पार्ट ऑफ माय लाइफ, बट आई गेस आई वाज लेजी इनफ। So finally, as a new year resolution, I have promised myself that I will keep posting videos regularly and make you as a part of my family. All my friends out there, they were inspiring me always, make some videos, you cook good, you paint good, you dance well, you do makeup well, any tutorial, yoga, do anything that you like. But finally, I hope this resolution I stick to and make you guys a part of my life. This is Ankita Mishra Narkar. If you guys don't know me, you might be thinking, what sort of surname is that? Mishra Narkar? Yes, Mishra by birth and Narkar by choice. And I'm proud of both of my cultures. After all, you know, ye mera India, I love my India, watan mera, no, okay, sorry, I get carried away, you know, for, so what should we do as introductory video? Shall we dance? Shall we do a makeup tutorial? Nah, I've already put on makeup, lazy to wipe it off, you know. Some styling videos, I guess I'm looking nice. Maybe next time. So let's start with some cooking today. Yes, we will cook today something that is very chatpata, spicy. Everyone loves it. We can use it in 100,000 ways. And let's see how we can create it, how we can do it, how we can utilize it and eat it. So come on, let's get started. So guys, today the dish that we're gonna make is none other than all of our favorite samosas. Woo, let's start. Okay, of course, for samosa, you know, we need some potatoes, some peas, chopped ginger garlic, some maida. If you want, you can please add atta in it. Do not use a lot of maida in your everyday basis. We will use ajwain, namak, some chaat masala, turmeric powder, mirchi powder, and garam masala. So yeah, basically 2 cups of maida. We will add little bit of salt, like 1/4 teaspoon. And then we will add very little bit of ajwain to it. It's very, very important when you are making samosas. My husband like it more, so I'll put little more. You can put as per your choice. And then we will put basically around 4 teaspoon of oil to make it crisp. So 1, 2, 3, 4. Yep. It's done. We mix it well. Basically, हमें क्या करना है, पहले ये आटे को अच्छे से साफ करके, लाइक जो भी आपने ऑयल यूज किया उसको आप इस तरह से फैला दें, अपने हाथों से मल लें। This way. जब आपको लगे कि ये पूरी तरह से मल चुकी है, we will start pouring water to it. ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गई है. Now we'll add water. ये याद रखिएगा, जब भी समोसा बनाएं, हम जैसे चपाती बनाते हैं, इतना सॉफ्ट आटा नहीं चाहिए, हमें थोड़ा सा हार्ड चाहिए. सो जब आप पानी मिला रहे हो तो एकदम ध्यान से पानी मिलाइए, थोड़ा थोड़ा करके मिलाइए ताकि आपको पता चल सके कि आप कितना पानी मिला रहे हैं, आटा किस तरह से कंसिस्टेंसी हो रहा है, तो ध्यान रखिए ये सब का.
ऐसे हल्के हल्के करके आप पानी ऐड करते जाइए एंड फिनिश योर नीडिंग. आई विल बी टॉकिंग इन बोथ हिंदी एंड इंग्लिश ताकि आप सब कंफर्टेबल हो. आफ्टर ऑल वी आर मल्टीलिंगुअल मल्टीकल्चरल. इंडिया में इतने सारे भाषाएं हैं. आई विल स्टिक टू हिंदी एंड इंग्लिश ताकि आप ये बेसिक लैंग्वेज हैं जो आपको समझ में आएंगी. सो आई विल टॉक इन बोथ द लैंग्वेजेस. तो ये देखिए हमारा आटा धीरे धीरे ऑलरेडी मल चुका है. वी ऑलमोस्ट डन. ये ज़्यादा पानी नहीं है, ज़्यादा रफ नहीं है. सो द कंसिस्टेंसी इज शुड बी लाइक नॉट वेरी थिन नॉट वेरी थिक. सो इट शुड बी लाइक दिस. मेक श्योर टू यूज द रिस्ट प्रॉपरली टू नीड इट इफ यू आर यूजिंग मैदा दिस वे. And I think we are done. Yeah, it's already done. So let's go and check how do we make our sabji for it. Yeah, let's check it out. So now that our atta is ready, now what we're going to do is do our sabji. So let's get started. What are you looking at? This? Oh. It's cool, isn't it? Trust me, without this I am complete blind. I cannot see farther distance without this, so I have decided to wear it now. My lenses are not yet come and I'm waiting for my lenses, but I don't look bad. I think I look cool. Let's get started. The filling for our samosa. So for that we take a pan, we switch on the gas, we take a little bit of oil, not much, we don't require that much of oil, like 2 teaspoons is fine. Let it heat. Then we will take our ginger garlic that we have chopped. By the time the ginger garlic is getting fried, make sure to fry it until the raw smell is gone. Ginger garlic usually give a raw smell. So make sure to cook it until it's gone in a slow flame. Once it's done, until it's done, we will mash our potatoes by using a masher. So now our ginger garlic is almost done. We have मैश्ड पोटैटो. मेक श्योर कि थोड़ा दरदरा रहे पोटैटो, पूरी तरह मैश ना करें ताकि आपको आलू खाने का मजा आए, आपको लगे कि हाँ समोसे में जो आलू होना चाहिए वो है. सो सी जस्ट लाइक दिस, थोड़ा दरदरा उसको मैश करें. अब हम इसको यहाँ ऐड कर देंगे. अच्छे से धीमी आंच में उसको पकाएं. ज़्यादा फास्ट आप हाई फ्लेम में रखेंगे तो वो जल सकता है, थोड़ा थोड़ा नीचे से लग सकता है बिकॉज थोड़ा स्टिकी होता है. वी हैव लॉट ऑफ स्टार्च इन पोटैटो, सो बिकॉज ऑफ दैट वो कढ़ाई में नीचे लग सकता है. तो मेक श्योर कि आप धीमी धीमी आंच में पकाएं, आहिस्ता आहिस्ता पकाएं. वी विल ऐड पीस, जितना भी है हम वो भी ऐड कर देंगे. मेक श्योर कि पीस आप यही पकाएं. बहुत लोग हैं जो पहले बॉईल कर लेते हैं और फिर पीस को चढ़ाते हैं. आप कर सकते हैं ऐसा, बट द थिंग इज वो अगर आप पहले से बॉईल कर लें तो वो यहाँ पूरा मैश हो जाएगा और पीस होने का एहसास ही नहीं होगा, आपके मुंह पे ही नहीं आएगा. फिर वो उसका क्या मजा लेना. जब आलू मटर दोनों हैं तो दोनों का एहसास होना चाहिए. तो आप धीमी धीमी आँच में इसको यहीं पकाएं. इसमें हम थोड़ा सा नमक, देखिए नमक आप जब बॉईल कर रहे हैं तभी आप डाल सकते हैं, हमने डाला था, लेकिन फिर भी स्वाद अनुसार आप डालें, आपको जितना चाहिए.
फिर हम डालेंगे थोड़ा सा हल्दी, मेक श्योर थोड़ा सा डालें, ज़्यादा आप हल्दी डालेंगे तो वो कड़वा टेस्ट आ जाता है। मिर्ची पाउडर, चिली पाउडर आप इतना यूज़ करें जितना आप सहन कर सके, एज़ पर योर टेस्ट। जैसा नमक होता है, आपको तीखा पसंद है तीखा खाइए, आपको थोड़ा कम पसंद है कम खाइए। मैं थोड़ा सा ज़्यादा डालूंगी बिकॉज मेरे हस्बैंड महाराष्ट्रियन है एंड दे लाइक स्पाइसी फूड, सो वेरी लिटिल आई एडेड एक्स्ट्रा। मैं यहाँ डालूंगी चाट मसाला थोड़ा सा। देखिए बहुत लोग इसमें अमचूर पाउडर भी डालते हैं, मैं नहीं डालती बिकॉज मुझे अमचूर पाउडर का टेस्ट इतना पसंद नहीं है, तो बस थोड़ा सा मैं चाट मसाला डालूंगी। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट हम डालेंगे गरम मसाला। गरम मसाला इज वेरी एसेंशियल, अगेन ज़्यादा मत डालिएगा वरना ये फिर थोड़ा सा कड़वा टेस्ट आ जाता है इसमें। हम इसको अच्छे से पकाएंगे। देखिए हमारा पटेटो ऑलमोस्ट हो चुका है, इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता बिकॉज इट्स ऑलरेडी बॉइल्ड, और पावर डाल सकते हैं बस मसाले ऐड करते हैं, तो थोड़ा सा हमें भूनना रहता है, तो इट्स ऑलमोस्ट डन। और इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे, बाय द वे दिस इज ऑर्गेनिक, ये मैं अपने घर पे लगाती हूँ धनिया एंड ऑल, तो ये मेरे घर के किचन गार्डन का है। जितना हो सके आपके पास अगर जगह है, थोड़ा स्पेस है, थोड़ा बड़ा बेड है, तो थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा टमाटर, थोड़ा इस तरह की चीज़ें मिर्ची, इस तरह की चीज़ें लगा सकते हैं, जितना हो सके ऑर्गेनिक खाएं, घर का खाएं और स्वस्थ रहिए। सो या हम आने वाले वीडियोस में किचन गार्डन के बारे में बात करेंगे, नॉर्मल गार्डन की बात करेंगे। सो या आवर फिलिंग इज ऑलमोस्ट रेडी, वी शुड स्टार्ट नाउ एंड लेट्स मेक आवर समोसास। सो नाउ अभी हमने अपना बेलन ले लिया है, हमने आटा लिया है नॉर्मल आटा, थोड़ा सा हमने थोड़ा सा पानी रख लिया है, और ये जो हमने गुना हुआ था अपने समोसा का मिश्रण, उसको हम छोटी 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 बॉल्स में डिवाइड कर देंगे। जैसे एक्जैक्टली हम चपाती देते हैं, हम इसे छोटे छोटे बॉल्स में डिवाइड करेंगे। देखिए बहुत लोगों को अपने समोसे मोटे पसंद है, आपको मोटे पसंद है आप मोटे ले लीजिए, आपको थोड़े पतले लेयर वाले पसंद है आप पतले ले लीजिए। मैं थोड़ा मोटा ले रही हूँ बिकॉज मुझे फिलिंग ज़्यादा चाहिए, आई मीन आलू लवर, मैं आलू के बिना रह नहीं सकती। जी हाँ, सो थोड़े थोड़े मोटे ले रही हूँ मैं इस तरह से। और अब हम जैसे नॉर्मल चपाती बेलते हैं, हम वैसे इसको बेलने लगेंगे। देखिए बहुत आराम से हल्के हाथों से बेलिए, और आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, हाथ लगाइए वो अपने आप अपने आप घूमने लगते हैं। सो आपको प्रैक्टिस चाहिए थोड़ा सा, अगर आप कॉन्स्टेंटली रोटियां बना रहे हैं तो दिस इज वेरी इजी, आपको बार बार हाथ लगाने की जरूरत नहीं, वो अपने आप घूमती हैं। तो थोड़ा बड़ा बेलें बिकॉज हमें इसके दो पार्ट्स करने हैं इस तरह से। देखिए आई थिंक दिस बिग एनफ, अभी हम इसको दो हिस्सों में काट लेंगे, डिवाइड इनटू टू इस तरह से हल्के हाथों से। ये देखिए बहुत अच्छे से आ गया है। अभी हम क्या करेंगे, थोड़े से हाथ में पानी लेके ये एक पार्ट जो है इस तरह से रखिए, थोड़े से हल्के हाथों से इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, एक हाथ रखिए बीच में बिकॉज मेक श्योर कि वो नीचे चिपक ना जाए। वैसे हल्के हाथों से ऐसे लेके इसको क्लोज कर देंगे, थोड़ा सा पानी लगा के एक कोन बना लेंगे। देखिए कितना चकोन है, इसको पानी से चिपका दीजिए अंदर से थोड़े थोड़े बिकॉज ये वो इधर उधर ढलने ढुलने लगते हैं। इसके बाद देखिए हमारा कोन बन गया बड़े अच्छे से। देखिए इसमें हम अपनी फिलिंग ऐड करेंगे, देखिए फिलिंग का कलर बहुत अच्छा आया, सो इन दिस वे वी ऐड फिलिंग, थोड़ा ज़्यादा डालिए अगर आपको ज़्यादा पसंद है। इस तरह से हम अपना फिलिंग ऐड करेंगे और फिर पानी लेके इसको भी हम क्लोज कर देंगे अच्छी तरह से अंदर भर के, इस तरह से हल्के हाथ से पानी लेके इसको हम क्लोज कर देंगे। इसको मोड़ दीजिए ताकि थोड़ा और मोटा हो जाए और बाहर से लीक ना करे, इस तरह से। देखिए ये थोड़ा पतला बनाया मैंने फिलिंग ज़्यादा डाल के, तो आपको जिस तरह से पसंद है उस तरह से उसको मोड़ कर लीजिए इस तरह से। बाकी के भी हम बना लेंगे कौन हल्के हाथों से दोनों तरफ से बंद कर लीजिए, मेक श्योर एक पैसेज हो आपके समोसे और नीचे फिलिंग डालने के लिए। देखिए बिल्कुल ऐसे ही फनल जैसा एक कोन बना लें, मेक श्योर उसको पानी से अटैच कीजिए वरना वो खुल जाते हैं अक्सर। फिर अच्छे से डालिए ताकि समोसा खाने का मजा आए, वैसे ही उसी सेम तरह से क्लोज कर दीजिए हल्का सा पानी हाथ लेके। देखिए इस तरह से कोन बना के जाइए, वापस हम रिपीट करेंगे सेम प्रोसीजर। देखिए अब हमारा जो ऑयल है वो पूरी तरह तैयार हो चुका है, इट्स हॉट, अब नाउ तलने की बारी। कभी भी आप जब वो डो बना रहे हैं, डो बनाया हुआ जो थोड़ा सा बच जाता है उसको ऑयल में डाल के देखिए, अगर वो ऊपर आ जाता है दैट मींस आपका तेल गर्म हो चुका है। ये देखिए कितने ऊपर जमा हो गए सब, इसका मतलब तेल हमारा गर्म हो चुका है। हम इसको हटा देंगे और फ्राई करना चालू करेंगे। हम इसको थोड़ी सी धीमे आँच में करेंगे बिकॉज इतना ज़्यादा तेल एक्सेस में डालेंगे, हाई फ्लेम में डालेंगे तो जलने की शंका है, तो धीरे धीरे हम समोसे डालते जाएंगे इस तरह से। आप दो तीन एक साथ भी डाल सकते हैं बट बिकॉज मेरा पैन का साइज थोड़ा छोटा है मैं एक एक करके डालूंगी, और मुझे पर्सनली पसंद है कि एक एक करके हम फ्राई करें बिकॉज सबको हम अपने तरीके से टाइम दे पाए, ना कि तीन चार एक साथ और ऐसा हो एक जल रहा हो दूसरा कच्चा रह गया हो, आई डोंट लाइक इट दैट वे। सो मैं एक एक करके तलूंगी सबको।
हम अच्छा से गोल्डन ब्राउन कलर देंगे दोनों तरफ से, अच्छे से हम इसको पकाएंगे। देखिए कलर आ रहा है गोल्डन ब्राउन, देखिए कलर आना चालू हो गया। हमेशा जब भी आप फ्राई कर रहे हो कुछ भी, कोई भी जहाँ पे आप रखना चाहिए वहाँ पे ऐसा ये पेपर रखें, एक बेकिंग पेपर, ताकि वो एक्सेस ऑयल जो है वो सोक कर ले। बहुत लोग टिश्यूज भी रखते हैं, बट आई पर्सनली डोंट लाइक टिश्यूज, क्योंकि वंस आप गर्म चीज़ें उसमें रख देते हैं तो वो चिपक जाती हैं, विच आई डोंट लाइक, सो आई यूजुअली टेक बेकिंग पेपर। देखिए कलर अच्छे से आ गया है। इसी तरह से एक एक करके हम तल के रख देंगे। मेक श्योर एक्सेस ऑयल आप निकाल लें। Here goes the second one. इन सब तले हुए चीजों में मेक श्योर कि तेल अच्छे से गर्म हो, वरना यू नो सब चौपट हो जाता है, क्योंकि अगर तेल गर्म ना हो आप इसको डाल दें तो वो चिपकने लगता है, खस्ता नहीं होता, एंड इट डजंट कम अप गुड, दैट मींस यू नो, सो मेक श्योर दैट योर ऑयल इज प्रॉपरली हीटेड। इस तरह से आपका समोसा एक एक करके आप रखते जाइए। गाइस आवर समोसास आर रेडी, सी हाउ इट लुक्स, हाउ क्रिस्पी इट इज, फिलिंग, एटलीस्ट बेटर देन ईटिंग आउटसाइड। यू नो हाउ मच मैदा यू आर यूजिंग, हाउ मच ऑयल यू आर यूजिंग, हाउ यू आर फ्राइंग, सो try to make all the junk food at home. I specially do try my junk food at home. I don't make it outside. We don't eat it from outside, and we like making it at home as much as we can. So you can see the samosas are ready. So this is how I decided to serve it. Samosa pav for my husband, chutneys, and for me, I wanted to have it as samosa chaat. So I made a chaat for me. You can also have it with samosas, choles, dahi, or you can have with samosa and only green chutney. You can have it as you like. So this was my menu today. I hope you liked it. Crazy and I know it. Ooh, I know it. Itni khushi! Oh my god! After making my first ever video, it was so much fun, so much exciting. अब थोड़ा बहुत तो बनता है बॉस. अगर इतना भी craziness life में ना हो, so it's like samosa bina chaat masala. Yeah! High five! Yes! So yes, this was my first ever video, guys. Please show lots and lots and lots of love. I will be awaiting your comments, I will be awaiting for your suggestions, I will be awaiting for your criticism too. I know it's a bit scary, but khatta mitha, it's very necessary in life. So please do like, subscribe, share my video as much as you can, and show lots and lots and lots of love. And yes, tip of the day. If you know guys, if you're making one chapati, one paratha out of maida, and if you're eating it, it takes 4 days to digest in your stomach. Remember. Yes, you heard it right. One paratha made up of maida, it takes 4 days to digest in your stomach. So please avoid all sort of whites like maida, rava, salt, sugar. I know salt, sugar, it's a bit difficult in our lives to eliminate it completely, but you can use it in very minute way. But I will definitely suggest you to eliminate maida, rava from your life, because it will only give you indigestion and acidity. Other than that, nothing else, believe me. I have personally eliminated. I don't eat
मैदा दैट मच इन माई हाउस, मैदा एंड रवा आई डोंट यूज. सब्स्टिट्यूट ऑफ रवा, रवा आई यूज राइस पाउडर इंस्टेड. आई मेक इट एट होम विच इज इक्वली गुड एंड इट इज गुड टू ईट. एंड सब्स्टिट्यूट ऑफ मैदा आई यूज होल व्हीट आटा. इवन द केक्स दैट यू बेक कैन बी मेड इन होल व्हीट आटा एंड इट इज यमी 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 लिशियस गाइस. सो प्लीज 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 एलिमिनेट मैदा. समटाइम्स इट इज ओके टू यूज, लाइक वंस इन अ ब्लू मून आई यूज. सो यूज इन दैट वे. ऑलवेज रिमेंबर एनीथिंग इन एक्सेस इज नॉट गुड. सो या दैट वॉज द टिप ऑफ द डे. And again, please, if you like my videos, if you want me to make more videos, please like, share, subscribe, and show lots and lots and lots and lots of love, guys. And pehla video hai, bhul chuk maaf. I will see you in my next video. Tab tak, dua mein yaad rakhna. Bye!